अस्सलामुअलैकुम। मैं दिलकश निगार आपको अपने चैनल दिलकश ब्यूटी में खुशामदीद कहती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग अल्लाह पाक की रहमत से बिल्कुल खैरियत से होंगे। अक्सर ज़ईफ हजरात रात भर खांसते रहते हैं। उन्हें खुद भी तकलीफ होती है और दूसरों की बेआरामी का भी उन्हें एहसास होता है, लेकिन वो खांसने पर मजबूर होते हैं। लेकिन अब परेशान ना हो, क्योंकि आज मैं आपको इस मसले का एक बेहतरीन हल बताऊंगी। आज का मेरा ये कारआमद नुस्खा ज़ईफ हजरात की खांसी दूर करने के लिए बेहतरीन है। इसके अलावा दीगर मर्द और खवातीन, लड़के और लड़कियां भी ये नुस्खा यूज कर सकते हैं। इससे पहले कि मैं आपको इस लाजवाब नुस्खे के इंग्रेडिएंट्स के बारे में बताऊं, आप प्लीज मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें। नीचे लगे रेड सब्सक्राइब बटन को दबा दें और इसके साथ लगे बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें, ताकि आपको मेरी डेली न्यू वीडियोस सबसे पहले मिल सकें। और इस बेमिसाल नुस्खे को तैयार करने के लिए हमें जिन अज्जा की जरूरत है उनमें शामिल है, आपने लेना है लाहौरी नमक। वाज़ेह रहे कि आपने सिर्फ लाहौरी नमक ही इस्तेमाल करना है, समुद्री नमक नहीं लेना। ये आपको किसी भी हकीम की दुकान से इजीली मिल जाएगा। और आपने लेनी है लौंगे। इस कारआमद नुस्खे को बनाने का तरीका यह है कि आप एक तवा दरमियानी आंच पर चूल्हे पर रखें और उसको गर्म कर लें। जब वो गर्म हो जाए तो इस पर 1 तोला पिसा हुआ लाहौरी नमक डाल दें। ये देखिए, मैंने इस पर लाहौरी नमक डाल दिया है और अब इसमें 4 अदद लौंगे डाल दें और इसको मिक्स करें। नमक गर्म होकर जब लौंगे जला दे तो आप चूल्हा बंद कर दें। ये देखें, नमक ने लौंगों को जला दिया है। अब आप चूल्हा बंद कर दें और नमक और लौंगों को पीस कर एक प्याली में निकाल लें। ये देखें, नमक और लौंगों को मैंने ग्राइंडर में डालकर ग्राइंड कर लिया था, इनका पाउडर बन गया और ये हमारा कारआमद नुस्खा तैयार है। इस नुस्खे का तरीका इस्तेमाल ये है कि रात में जब भी खांसी परेशान करे तो इस सफूफ की 1 या 2 चुटकी फाँक लें। खांसी ऐसे गायब होगी जैसे वो कभी थी ही नहीं। आप इस पाउडर को किसी साफ शीशी में महफूज करके अपने पास भी रख सकते हैं, लेकिन फ्रिज में नहीं रखना। रात में और वक्त बेवक्त की खांसी से परेशान ज़ईफ अफराद और दीगर मर्द और खवातीन, लड़के और लड़कियां ये नुस्खा जरूर ट्राई करें। बस 1 चुटकी पाउडर और रात को सोएं सुकून से। सो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक और अपने तमाम फ्रेंड्स, जानने वालों और रिश्तेदारों के साथ लाजमी शेयर कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए मुझे इजाजत दें। अल्लाह हाफिज।